हाय गाइस, मैं हूँ युप्सु और मैं लेके आ गई हूँ सिर्फ 370 रुपीज़ में एक बढ़िया सी क्वालिटी का हील फ्रॉम मीशो। मुझे ये सिर्फ 370 रुपीज़ में मिला है गाइस, आप बिलीव नहीं करोगे। मुझे तो लगता है कि मैंने मीशो गलत डाउनलोड कर दिया। मीशो तो सिर्फ खाली फिली ही बदनाम है। देखो गाइस, इतना अच्छा प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है और तो और पहनने पे भी काफ़ी कंफर्टेबल है, लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपको ये चाहिए तो आप मेरा कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना और अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बाय।